ووٹ نِوان اَسہِ نِش گاسہٕ چرٲے کھٮ۪وان یِم ووٹ نِوان اَسہِ نِش یِم کینٛہہ کُرسی کے لیے سب کچھ یِمن چھِ سانڈن ہٕنٛز لڑٲے زنڈایہِ متھنہٕ این سی اور پی ڈی پی والو نہٕ اگر زٔمیٖن کھایے یہاں پے أسۍ غریٖب آیہِ منٛز باگ متھنہٕ 920 روپے ابھی جو ہے غریب عوام کو بجلی بل آئی ہے کیا بتانا چاہو گے اس پہ سارے کشمیر میں جتنی بھی بلائیں آئی ہے تو انہی کی دین ہے کس کی دین ہے جو برسر اقدار اس سے پہلے رہی کس کی بتائیے نا نام بتائیے میں کہہ وہی کہہ رہا ہوں جو اس سے پہلے برسر اقدار جتنی بھی سیاسی پارٹیاں یہاں پہ رہی ہیں وہ آپ بھی جانتے میں بھی جانتا ہوں تو ڈوزر ان پہ چلائے نا اگر اس میں واقعی بابا ہے اندر سے چھپا ہوا ہے کوئی بابا تو ان کو کہو کہ ڈیمالیشن سٹارٹ کیجئے غریب لوگ آپ کے ساتھ ہیں اثر رسوخ والے کسی اثر رسوخ والے نے قبضہ کیا وہ ہٹوا لیجئے اسے لیکن میں یہ ڈنگے کی چوٹ پہ تمہیں کہہ رہا ہوں یا اور میں صاف پاور سون ایسے 900 روپے بل یہ ہمارے لیے ظلم ہے اب بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظر محترم آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر گلوبل ٹائمز اور کشمیر گلوبل ٹائمز میں آپ کا میزبان سہیل مقبول اگر ہم بات کریں ریسنٹلی آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ بہت ساری ڈپارٹمنٹوں کے دورہ خاص کر محکمہ آبپاشی اور فلڈ کنٹرول کے دورہ یہ بتایا گیا کہ جن لوگوں نے بھی کولوں پہ ندی نالوں پہ تالابوں پہ یا دریاؤں کے بنڈوں پہ غیر قانونی تجاوزات بنائی ہے یا تعمیرات بنائی ہے وہ 7 دن کے اندر وہ ہٹا دے ورنہ سخت کاروائی کی جائے گی اور ساتھ ہی ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ ان دنوں واجی کشمیر اور جموں کے ساتھ ساتھ بابا کا بلڈوزر جو ہے آخر ہے تو ہے کیا کیونکہ بابا کا بلڈوزر لفظ جو ہے یہ اب عام ہو گیا ہے آج کے اس پروگرام میں اس ڈیبیٹ میں ہم نے دو شخصیات کو بلایا ہے جو سوشل میڈیا پہ ہمیشہ کئی مدوں اور مسائل پہ جو ہے بات کرتے رہتے ہیں جی ہاں ناظر کرام جو کہ پبلک ریپریزنٹیٹیوز بھی ہے ہمارے ساتھ اس ڈیبیٹ میں ہے ڈی ڈی سی ممبر سبھا پورا جناب عبدالرشید بٹ صاحب اور ہمارے رائٹ سائیڈ میں بی ڈی سی ممبر بی ڈی سی چیئرمین سبھا پورا جناب گوہر رشید صاحب تو سب سے پہلے سر آپ کا بہت بہت خیر مقدم ہے آپ یہ بتائیے یہ بابا کا بلڈوزر ہے تو ہے کیا پہلے آپ کا شکریہ دیکھیے سب کچھ ڈرامہ ہے اگر یہ واقعی اس بلڈوزر میں بابا ہوتا تو یہ کن پہ چلایا جاتا ہے جو جنہوں نے 50-50 60-60 کنال کھائے ہیں کیا ان پہ کوئی کاروائی ہو گئی ہے ہم غریب لوگوں کو ڈراتے ہیں یہ لوگ جناب میں تب موجودہ سرکار پہ ٹرسٹ کروں گا جب یہ جنہوں نے جو نیتے تھے یہاں پہ جو پچھلے 70 سالوں سے لوٹ کر رہے ہیں ان کے اوپر یہ بلڈوزر بابا چلے گا تب ہم مانیں گے بلڈوزر بابا ہے ورنہ اس میں کوئی بابا چھپا نہیں ہے اندر تو آپ بتائیے کہ بابا کا بلڈوزر ہے تو ہے کیا میرے خیال میں بابا کا بلڈوزر ہے ہی نہیں کیوں مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا کیوں نظر نہیں آ رہا ہاں ہاں میں آ رہا مجھے کہاں دیکھا آپ نے کہاں بہت ساری جگہوں پہ بلڈوزر چلایا گیا وہ تو میرے خیال میں اس سے پہلے بھی یہاں پہ چل رہا تھا جب اس سے پہلے برسر اقدار وہاں پہ پارٹیاں تھیں اس وقت بھی یہاں پہ ڈوزر کا نام تھا کشمیری نے آج تک ڈوزر کے بغیر دیکھا ہی کیا ہے مجھے بتایا کشمیریوں نے مصیبت کے بغیر دیکھا ہے کچھ لیکن آج تو بابا کا بلڈوزر چل رہا ہے کہیں نہیں چل رہا ہے سب بکواس ہے میں صرف ان لوگوں سے زمینیں نکالی جا رہی ہیں جنہوں نے اس سے پہلے سرکار کی زمینیں کھائی ہوئی ہیں 300-300 کنال 400-400 کنال اور یہ بھی نہیں کہ ابھی ان کی نکالی گئی صرف دعوے ہیں کہیں مجھے پتہ کہاں نکالی گئی تھوڑے سے وہ ٹین کیا ڈالے ہٹائے گئے کسی سے مطلب کسی نے 4 دیواری لگائی تھی ان کی 4 دیواری ہٹائی گئی تو کہا بابا کا بلڈوزر چلا مجھے نہیں لگا کہیں چلا یہ لوگ ڈرا رہے ہیں ہم غریب لوگوں کو ڈرا رہے ہیں یہ لوگ لیکن لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کے دورہ یہ بتایا گیا کہ غریبوں کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے ہم نہیں ڈرنے والے ہیں ہم تب ٹرسٹ کریں گے جو نیتا جنہوں نے زمین کھائی ہے ان کو کہو وہاں پہ بابا بلڈوزر چلائیں یہاں پہ سبھا پورا کی عوام میں آپ کو بتاؤں ایک اچھی بات آپ کو بتاؤں آپ لوگ ہمیں خالی سوال کرتے رہتے ہیں میڈیا والے میں آپ کو سوال یہ کرتا ہوں مذہبی کے حساب سے ہمیں کیا کرنا ہے مذہب کے حساب سے ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ اگر میرا کہیں پہ حصہ ہے وہ میرا ہے وہ حق میرا اگر نہیں ہے اگر میرا حق کہیں پر نہیں ہے تو میرا وہ نہیں ہے حق کیوں نش پن حق تراون نہ ہم چھوڑنے والے نہ ہم کسی کو کھائیں گے میں آپ کو کہوں ایک بات گلمرگ میں انہوں نے ڈیمالیشن اسٹارٹ کی جی وہاں پہ انہوں نے لوٹ کیا نیتا لوگوں نے پچھلے 70 سالوں سے ووٹ ہم ڈال رہے تھے گاس چرائی یہ لوگ کھا رہے تھے ووٹ ہم ڈال رہے تھے اسٹیٹ لینڈ یہ لوگ کھا رہے تھے ہم غریب لوگوں کو کیوں ڈرا رہے ہیں ہم نہیں ڈرنے والے ہیں جی ان کو کہو اگر بابا کا بلڈوزر چلانا ہے واقعی اس میں بابا ہے تو ان نیتوں پہ چلائیں جنہوں نے زمین کھائی ہے اس بارے میں کیا بتانا چاہو گے سر میں تو کہوں گا یہ الیکشن پالیسی ہے یہ ملی بھگت ہوتی ہیں یہ سب ملے ہوئے تھے آخر میں
आप मुझे एक बात बता दीजिए, अभी जब ऐलान होता है, जब आज इलेक्शन होने वाले हैं अब आने वाले टाइम में, तो हर कोई उस वक्त लड़ने के लिए दौड़ता है। अगर वाकई हमारे नेता लोग जो है यहाँ पे, मैं कहूँगा जम्मू एंड कश्मीर की बात कर रहा हूँ, अगर वो वाकई मुखलसाना तौर पे लोगों की खिदमत करना चाहते हैं, वो जज्बा रखते हैं जी, तो मुझे बताइए उस वक्त वो सबसे आगे क्यों भागते हैं? उस वक्त उनको भारतीय जनता पार्टी का मंशूर अच्छा क्यों लगता है जब उनका इलेक्शन का दौर होता है? मुझे एक बात बताइए, इससे पहले यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी बरसर अभी भी है, पहले भी थी, उनके साथ गठजोड़ ने किया? वो कौन सी पार्टी जम्मू एंड कश्मीर की? सारे बच्चे बच्चे को पता है, उस वक्त भारतीय जनता पार्टी ठीक थी उस वक्त वो सब। मुझे एक बात बताओ, बीजेपी को किसने लाया यहां पे? पीडीपी ने, राइट? तो आज कहां से बीजेपी खराब है? पैसे किसने लाया यहां पे? तो एनसी ने लाया, एनसी ने। आज वो बोल रहे हैं हम हटाएंगे, क्या पागल समझते हैं ये लोग हमें? वोट नवा अश निज गाच चराय खवा यम वोट नवा अश निश, क्योंकि कुर्सी के लिए सब कुछ। अच्छा, आप ये चाहते हैं कि जो असल रुस्क वाले लोग हैं उन पे ही बाबा का बिल्डोजर चलाया जाना चाहिए? हाँ, थोड़ी गोरी गरीबों पे चलाएगा, हम चलाने थोड़ी देंगे। इतनी जमीन खाई है इन लोगों ने जो यहाँ के नेता थे। अब सोनमर्ग में जाइए, वहां पे देख लीजिए आप, वहां पे नेतू ने कितना जमीन खाई है जी, इनको वहां पे जाना चाहिए जी। अस गरीबों क्या कर अमन सड़न लड़ाई जाना मथन एनसी और पीडीपी वालों ने अगर जमीन खाई है यहाँ पे अस गरीब आए मजबाग मथन, तो डोजर इन पे चलाए ना। अगर इसमें वाकई बाबा है, अंदर से छुपा हुआ है कोई बाबा, तो इनको कहो कि डिमोलिशन स्टार्ट कीजिए, गरीब लोग आपके साथ है। अच्छा, आप खुश है? मैं खुश हूँ, अगर इन पे डोजर ये लगाएंगे हम खुश है गरीब लोग, हमें क्या प्रॉब्लम है? बाकी रही सभापौरा की बात, सभापौरा वालों को मैं आपको ये बता रहा हूँ कि डरने की कोई जरूरत नहीं है, टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पे पंचायत बैठी है, डीडीसी साहब बैठे, बीडीसी साहब बैठे, सरपंच साहबान बैठे हैं, कृषि के नुकसान गए, किसी का रोजगार न छीना जाएगा, किसी का मकान हम तोड़ने नहीं देंगे। बड़े बड़े नेता यही दावा करते हैं ना सोशल मीडिया पे, गरीबों के साथ कोई इस साल नहीं होगा। हम भी यहाँ पे खड़े हैं, हम भी देखते हैं गरीबों के साथ क्यों इस साल हो जाएगा। आप इनको कहिए अगर बाबा है वाकई, तो आप इन नेतों की जमीन निकालिए, हम आप लोगों के साथ हैं। लेकिन आपसे सवाल रहेगा कि रिसेंटली आपने ये देखा होगा कि नोटिस जो है जारी की गई जिन लोगों ने कनालों पे, आप खासकर महकमा आबपाशी और फ्लड कंट्रोल डिवीजन ने ये बताया कि नदी नालों पे, कुल्लों पे, तालाबों पे, दरियाओं के बंडों पे जिन लोगों ने गैर कानूनी तजावजात वहां पे तामीर की है, वो जल्द अज जल्द हटाए वरना सख्त कार्रवाई की जाएगी। क्या आप इससे खुश है? ठीक है ना, खुश है इसे, इसमें कौन सी गलत बात है? अगर किसी का मकान उस टाइम आएगा ही नहीं, किसी का मकान ही नहीं। मैं कहूंगा गरीब के अंदर इतनी जरूरत ही नहीं वो किसी नाजायज जमीन पे कब्जा करे। ये तो भाई कब्जा करने वाला वो होता है जिसके अंदर ताकत होती है जी, उसने कब्जा किया। मुझे पता है किसने कब्जा किसने किया? मैं कहता हूँ भैया, मैं आप बात मेरी समझ लीजिए। नहीं, बताइए ना, कह रहा हूँ ना आपको, वो तो गवर्नमेंट को देखना है किसने किया है। वो गवर्नमेंट के पास वो पॉलिसी होगी, वो देखे उनके जिनके पास उनको लगे अगर कोई असर रसूख वाले, किसी असर रसूख वाले ने कब्जा किया, वो हटवा लीजिए उसे। लेकिन मैं ये डंके की चोट पे तुम्हें कह रहा हूँ या, और मैं साफ अल्फाजों में तुम्हें तुम्हारे सामने ये बात बताना चाहूंगा कि गरीब जो पब्लिक जो हमारी है उनके पास बेचारों के पास इतनी ताकत ही नहीं है कि वो कहीं पे कब्जा कर सके। लेकिन बताया जा रहा है कि अगर आज बीजेपी बिल्डोजर चला रही है, नेशनल वाले ये दावे करते हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले, कि अगर आज बीजेपी बिल्डोजर चला रही है, बाबा का बिल्डोजर, कल जब हमारा दौरे इक्तदार होगा तो हम उन भटका रहे हैं सुहेल साहब, वो हमें भटका रहे हैं गरीब लोग। कौन भटका रहे हैं? एनसी वाले, सुनिए, ये भटका रहे हैं, जमीन इन लोगों ने खाई। मेरी बात, हमारा ताल्लुक भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं है, ये भी मैं तुम्हें बताता चलूं, लेकिन बात पक्की करनी चाहिए। यहाँ पे बरसर इकदार रही है, नेशनल कॉन्फ्रेंस रही है, पीडीपी वाले वो भी बरसर इकदार में रहे, उन्होंने अपने इकदार में कश्मीर के लिए क्या किया है, कौन सी हमदर्दियां की है? सारे कश्मीर में जितनी भी बलाएं आई है तो उन्हीं की देन है। किसकी देन है? जो बरसर इकदार इससे पहले रही, किसकी बताइए ना, नाम बताइए। मैं वही कह रहा हूँ, जो इससे पहले बरसर इकदार जितनी भी सियासी पार्टियां यहाँ पे रही है वो आप भी जानते, मैं भी जानता हूँ। यहाँ पे हुकूमत किसकी रही है हमारे कश्मीर में पिछले 70 सालों से, आप बताइए, इसमें क्या पूछने की बात? या तो एनसी, पीडीपी और कांग्रेस की रही जी, जमीन तो उन्हीं ने खाई है।
गरीब लोगों को डरा रहे हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि हम भी बिल्डोजर चलाएंगे जब हमारा दौर इक्तदार। भैया कौन बता रहे हैं चलाएंगे? किस पे, किस पे चलाएंगे? खुद के मकान पे? किस पे चलाएंगे, किस पे चलाएंगे? मतलब यहाँ किस पे चलाएंगे मुझे बताइए। हम कश्मीरी हैं, अगर वो कश्मीरी हो गए, कश्मीरी पे बिल्डोजर चलाएंगे तो वो कौन से कश्मीरी हुए? वो फिर क्यों ये डंडा यहाँ पे डंडोर रहे हैं कि हम कश्मीरी के हमदर्द हैं? ये तो उनके तेवर है। अच्छा, कश्मीर के हमदर्द फिर कौन है? मैं तो कहता हूँ यहाँ खुद कश्मीर के लोग अपने हमदर्द हैं। यहाँ पे कोई किसी का हमदर्द नहीं है। यहाँ पे हमारे जो गरीब लोग हैं, यकीन मानिए, हमेशा पिछले 10-20 साल से पिसते आ रहे हैं। हमेशा इनको इस चक्कर में फंसाया गया, इनके नाम पे यहाँ पे सब कुछ लूटा गया, इन्हीं के नाम पे यहाँ पे सारी सियासत चलाई जा रही है, और एक गरीब को बद से बदनाम कर दिया जाता है। वो गरीब वही का वही है, वो गरीब वही का वही है। आज भी हमारे गरीब की वही हालत है। अगर देखिए, उसके घर में पहनने के लिए एक कपड़े का जोड़ा नहीं है। ये हमारे गरीब की हालत है, और हमारे सियासतदान घर में बैठ के गरीबों के लिए मजे से रोटियां खा रहे हैं और कह रहे हैं हम कि गरीबों की रखवाली करेंगे। भैया क्या रखवाली? मेरे कहता हूं अल्लाह के सिवा कोई रखवाली करने वाला नहीं है। और एक बात, हम सियासत वाले नहीं है जी, हम पब्लिक सर्वेंट हैं। पब्लिक सर्वेंट और सियासत में बहुत फर्क है जी। बुशुस पन्ने सवापुर के आवामस आ गुजारिश आ करान, अगर तो इरिगेशन कनाल छु कुंजाए मजहब के हिसाब उसमें हमें छोड़ना चाहिए, ठीक है। और डरने की कोई जरूरत नहीं है। किसी का रोजगार ना छीना जाएगा, ना हम छीने देंगे, ना किसी का मकान उठेगा किसी गरीब का। अगर किसी गरीब के पास 5 मर रहे 6 मर रहे, हाँ आप जाइए उन नेतों को निकालिए, हम लोग आपके साथ हैं। अच्छा, एक और सवाल आप दोनों से रहेगा। आप लोगों को नया जम्मू कश्मीर नजर आ रहा है, आप बताइए हाँ और ना में जवाब दीजिए। देखिए, जहां तक मैं बात कहूं, पंचायत यहां पे डेवलपमेंट कर रही है जी। हाँ और ना में बताइए। आपको नया जम्मू कश्मीर नजर आ रहा है? कहां नजर आ रहा है? अच्छा, आपको अगर यही मतलब मौजूदा सरकार ने यही जो स्टेप उठाए हैं गरीबों के लिए, तो कहां नजर आ रहा है? लेकिन गरीबों को यह बताया गया कि आपको आपसे कोई छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। हम थोड़ी छेड़छाड़ होने देंगे। आप क्या करेंगे उस टाइम? कुछ भी कर सकते हैं। क्या करेंगे? गरीबों के साथ इसी साल होगा, हम भाई साहब मार्केट में बैठेंगे। हम भी गरीब है, मिडिल क्लास के हैं। हम थोड़ी बड़े सियासतदान हैं जी, जी जी जी, हम भी मिडिल क्लास के। तो आप बताइए सर। मैं तो आपको मैं ये सबसे पहले बताऊंगा, ऑल ओवर हम सारे इंडियन हैं। ये मुल्क हमारा है, ठीक है, ये हिंदुस्तान हमारा है। हम सब ने मिलकर इसके लिए कुर्बानियां दी हैं। आप जो कह रहे हैं ना कश्मीर की बात करते रहते हो, मैंने कहा, मैं कहता हूं कि दिल्ली के अंदर एक हिंदू भाई बैठा हुआ है, वो भी नहीं चाहता कि गरीबों के साथ जुल्म हो। उन्होंने वहां पे पार्लियामेंट में आवाज उठाई कि अगर जम्मू और कश्मीर के अंदर किसी गरीब के ऊपर वाकई इस तरह का जुल्म हो रहा है, ऐसा जुल्म नहीं होना चाहिए। अब वो हिंदू भाई, मैं कहूंगा वो मेरा दुश्मन है, कहां से तो अब मैं बेला वजह कहूंगा वो मेरा हिंदू भाई जो उस रियासत में बैठा हुआ है, मैं कहूंगा नहीं, वो हमारे साथ गलत, हमारे बारे में गलत सोच रख रहे हैं। मैं कहता हूं नहीं रख रहे हैं भैया। कुछ हो सकता है, कुछ ऐसे आंसर हो जो अपनी कुर्सी के लिए गरीबों को दबाना चाहते हैं। दोनों से हालात कैसे? अच्छा, दोनों से ये सवाल रहेगा कि 920 रुपए अभी जो है गरीब आवाम को बिजली बिल आई है, क्या बताना चाहोगे इस पे? मैं यही कह रहा हूं आपसे, इसमें हम मुतमाना गुजारिश कर सकते हैं, हमें पूरा भरोसा है इस बात पे, हम ट्रस्ट करते हैं। जो वहां पे हमारे हायर अथॉरिटी बैठी हुई है, जो मिनिस्टर हजरात बैठे हुए हैं, हम अपने ओर से मुतमाना गुजारिश उनसे कर सकते हैं। एक कैटेगरी सिस्टम बिठाया जाए, जो हमारे बीपीएल हजरात है यहाँ पे, उनके लिए अगर उनके पास रियायत है वो उनको रियायत करे। शुक्रिया। पावर सोन ऐसे 900 रुपए बिल, ये हमारे लिए जुल्म है, खासकर गरीब लोगों के लिए जुल्म है। इनको चाहिए, जो भी बीपीएल है जी, इनको चाहिए वहां पे वो फिर से वही फीस हो जाए जितना था जी। ये गरीबों के लिए जुल्म है। चलो, बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस डिबेट में हम इतना ही चाहते हैं, तो इसके साथ ही दीजिए अपनी मेजबान सोहेल मकबूल को इजाजत। खुदा हाफिज।